हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी एग्जाम में। दोस्तों, यहाँ पे आप लोग के लिए एक न्यूज़ आई है कि यहाँ पे आप लोग जो आरआरबी इलाहाबाद है, ये सारे आरआरबीज की एक ऑफिशियल नोटिस आई है। यहाँ पे आप लोग को मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग का सीबीटी सेकंड का एएलपी टेक्नीशियन का जो आप लोग का सेंटर कहाँ कहाँ पड़ सकता है, वो आप लोग के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा कि किस हिसाब से पड़ेगा वहाँ पे सेंटर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे ट्वीट्स में यहाँ पे जो आरआरबी सिकंदराबाद का ऑफिशियल वेबसाइट्स ऑफिशियल ट्वीट है, इन्होंने यहाँ पे आप लोग ट्वीट्स एंड रिप्लाई में जाके आप लोग चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे बच्चों ने क्या ट्वीट किया है। यहाँ पे एक बच्चे ने यहाँ पे ट्वीट किया है कि जैसे कि उन लोग का सेंटर वहाँ पे बेंगलोर के हैं, तो मान लीजिए वहाँ पे जैसे आरवी सिकंदराबाद, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, डियर सर, आई एम फ्रॉम बेंगलोर, आई हैव अप्लाइड आर फॉर आरवी सिकंदराबाद, आरआरबी सिकंदराबाद, माई सीबीटी 2 एग्जाम सेंटर विल बी इन सिकंदराबाद और बेंगलोर फॉर प्लानिंग माई जर्नी। सो फ्रेंड, यहाँ पे इन्होंने पूछा कि मेरा सीबीटी एग्जाम सिकंदराबाद में ही होगा या फिर वहाँ बेंगलोर में होगा। सो ये राहुल यादव है, इन्होंने पूछा कि मतलब ऐसा है कि नहीं। तो आरआरबी सिकंदराबाद ने बोला है कि डियर कैंडिडेट, एज ऑफ नाउ सेंटर ऑफ सेकंड सीवीटी विल बी इन द जुरिस्डिक्शन ऑफ कंसर्न बाय आरआरबी ओनली। मतलब आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे जिन्होंने जहाँ का लिए अप्लाई किया, आप लोग का सेंटर वहीं पे ही पड़ेगा। मतलब इन्होंने आरआरबी सिकंदराबाद का अप्लाई किया है, तो वहाँ पे उनका आरआरबी सिकंदराबाद में पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोग ने जिस जोन के लिए अप्लाई किया, आप लोग का उसी जोन में आप लोग का सेंटर पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, आप लोग तैयार हो जाइए आप लोग एग्जाम के लिए। और फ्रेंड, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मतलब आप लोग का एग्जाम जो 20, 21, 22, 23 तारीख को पड़ा हुआ है। सो फ्रेंड्स, इसमें एग्जाम चेंजेस कुछ होंगे नहीं अब। सो आप लोग लग जाइए इस एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। सो दोस्तों, आप लोग को ये न्यूज़ देनी थी। सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आप डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो। जय हिंद, जय भारत।